डबल पीटीओ का कॉन्फ़िगरेशन मिल जाएगा, उधर भी इधर भी। और 14/28 वाले रियर बीकेटी के टायर्स मिल जाएंगे। रियर में आ जाता है 2000 किलोग्राम की लिफ्ट कैपेसिटी, एडीडीसी ऑटो डेप्थ एंड ड्राफ्ट कंट्रोल के साथ में मिल जाएगी। इलेक्ट्रिकल हुकिंग पॉइंट्स, डबल एससी मिल जाएगी। कंट्रोलर इसका यूनी मिल जाएगा। तो ऐसा कॉन्फ़िगरेशन है। और यहाँ पे आप लोगों को डबल हाइड्रोलिक सिस्टम मिल जाएंगे, एक रिवर्स के लिए, मतलब जो पीछे ऑपरेशन आता है उसके लिए, और एक फ्रंट के टायर के लिए। फ्रंट टायर की साइड आप लोगों को 7.5 वाली मिलेगी, 7.5 16 वाली मिलेगी। ये भी बीकेटी का टायर है। और इसमें 8 फॉरवर्ड 2 रिवर्स के गियर मिल जाएंगे।